بسم الله الرحمن الرحيم يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير والذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن والله بما تعملون بصير خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير يعلم ما في السماوات والأرض ويعلم ما تسرون وما تعلنون والله عليم بذات الصدور ألم يأتكم نبأ الذين كفروا من قبل فذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم ذلك بأنه كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فقالوا أبشر يهدوننا فكفروا وتولوا واستغنى الله والله غني حميد اللہ کی تسبیح کرتی ہے جو چیز آسمانوں میں اور جو زمین میں ہے اسی کے لیے بادشاہی ہے اور اسی کے لیے ہر قسم کی حمد ہے اور وہ ہر چیز پر خوب قادر ہے وہی ہے جس نے تمہیں پیدا کیا پھر تم میں سے کوئی کافر اور کوئی مومن ہے اور تم جو عمل کرتے ہو اللہ اسے خوب دیکھنے والا ہے اس نے آسمانوں اور زمین کو حق کے ساتھ پیدا کیا اور تمہیں صورت دی تو تمہاری صورتیں بہت اچھی بنائیں اور اسی کی طرف لوٹ کر جانا ہے وہ جانتا ہے جو کچھ آسمانوں اور زمین میں ہے اور وہ جانتا ہے جو کچھ تم چھپاتے اور ظاہر کرتے ہو اور اللہ سینوں کے راز خوب جانتا ہے کیا تمہارے پاس ان لوگوں کی خبر نہیں آئی جنہوں نے اس سے پہلے کفر کیا جنہوں نے اپنے معاملے یعنی عملوں کا وبال چکھا اور ان کے لیے نہایت دردناک عذاب ہے یہ اس لیے کہ بے شک ان کے رسول ان کے پاس کھلی نشانیاں لائے تھے تو انہوں نے کہا کیا یہ بشر ہمیں راہ دکھائیں گے پھر انہوں نے کفر کیا اور حق سے منہ موڑا اور اللہ نے ان سے بے پرواہی کی اور اللہ بے پرواہ بہت قابل تعریف ہے یہ سورہ تغابن ہے مفسرین نے کہا اس کے بعض حصہ مدنی ہے اور بعض حصہ مکی ہے لیکن اکثر قول یہ سورت مدنی ہے فرمایا یسبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض اللہ تبارک و تعالی جتنی مخلوق بنائی ہے اس میں سے کچھ کو اپنے ہاتھوں سے بنایا اور کچھ کو یہ کہہ دیا ہو جا تو وہ ہو گئی ساری کائنات کو اللہ نے 6 دن میں بنایا یسبحو اور وہ مخلوق تسبیح کرتی ہے للہ اللہ کی ما فی السماوات و ما فی الارض جو زمین اور آسمان میں اور اس کے بیچ میں ہے آسمان میں جو چیزیں ہیں جتنے سیارے جتنے ستارے جس کا اندازہ ہم نہیں کر سکتے وہ سب اللہ کی تسبیح کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالی نے دوسرے مقام پر ارشاد فرمایا یہ تسبیح تم نہیں سمجھ سکو گے لا یفقہون کہہ دیا اور ظاہر سی بات ہے ہم تو آج تک قرآن کو سمجھنے کی فکر نہیں کی جو ہمارے لئے نازل کی گئی ہے قرآن نے فرمایا اِنَّا اَنزَلْنَا قُرْآنًا عَرَبِيًّا ہم نے عربی زبان میں اس قرآن کو نازل کیا تو ابتدا ہی سے ہم نے اس قرآن کو سمجھنا غیر ضروری سمجھا بات یہاں تک رہی کہ اس کو صرف پڑھ لو
पढ़ना सीखो, न लिखना सीखो, न समझना सीखो। हम पढ़ते हैं कुरान, क्या मालूम क्या है इसके माने, क्या लिखा है इसमें, कुछ नहीं। तो इस तरह से ये पढ़ना सिर्फ सवाब के हद तक है, वरना जिस मकसद के लिए कुरान को नाजिल किया गया वो मकसद इससे पूरा नहीं हो रहा। अब कायनात में जितनी मखलूक है वो सब अल्लाह की तस्बीह बयान करते हैं। बादशाही उसी के लिए है, लहुल मुल्क व लहुल हम्द, और जितनी हम्द व सना तारीफ हो सकती है वो सब के सब। दूसरे मकाम पर कुरान में फरमाया, अगर समंदर को स्याही बना दिया जाए और जितने दरख्त जमीन पे उगते हैं इनको कलम बना दिया जाए तो अल्लाह की हम्द बाकी रहेगी, समंदर स्याही सूख जाएगी, कलम खत्म हो जाएंगे, अल्लाह की हम्द बाकी है। वह हुआ आला कुल्ल शैइन क़दीर, वो मालिक इतना कुदरत वाला है कि हर शय पर उसकी कुदरत, वो चीज छोटी हो या बड़ी, वो जमीन की मखलूक हो या आसमान में रहने वाली मखलूक, सब पर अल्लाह कादिर है। हुवल्लज़ी खलक़कुम, फरमाया अल्लाह तबारक व तआला ने वही है जिसने तुमको पैदा किया। फमिनकुम काफिर व मिनकुम मोमिन, और तुम में से बाज काफिर हैं, झुटलाने वाले, इनकार करने वाले, और बाज उसे मानने वाले, मोमिन ईमान लाने वाले। वल्लाहु बिमा तअमलूना बसीर, और अल्लाह तबारक व तआला हम वो जो कुछ करते हैं इसको देख रहा होता है। खलकत समावाती वल अर्ध, रब्बे करीम ने आसमान और जमीन को पैदा किया, बिल हक, हक के साथ, यानि हक के साथ का मतलब ये है कि ये अल्लाह अपनी मर्जी से अपने पूरे वसूल और वसूख के साथ पैदा किया है, इसमें किसी चीज की कमी बाकी नहीं है। सूरह मुल्क में कहा गया, आप जब देखेंगे अल्लाह की कायनात को, बार बार देखेंगे तो तुम्हारी ये नजरें लौट कर आ जाएंगी, उसमें किसी किस्म की कमी नहीं महसूस होगी। वसव्वरकुम, और तुम्हारी सूरतें बनाए, फअहसन सूरतकुम, और कितनी अच्छी सूरत बनाए। आज जैसे हमारे चेहरे हैं, अगर अल्लाह ताला इसके अलावा किसी दूसरे ढंग से हमारे चेहरे बना देता, जैसे जानवरों के कान ऊपर होते हैं, जानवरों का मुंह लंबा होता है, अगर इंसानों को भी अल्लाह वही शक्ल देता या उसका बाज हिस्सा हमें दे देता तो हम क्या उसको ठीक कर लेते हैं, उसी शक्ल में रहते। ये उसका फजल है कि उसने हमारी इतनी अच्छी सूरत बनाई। वही लहिन मसीर, अब जो भी हो जैसे भी हो लौट कर अल्लाह ही की तरफ जाना है। यालमु मा फिस समावाति वल अर्द, वो जानता है जमीन और आसमान के बीच में क्या है। वह यालमु मा तुसिर्रूना व मा तुलिनून, और वो ये भी जानता है कि तुम क्या छुपाते हो और क्या जाहिर करते हो। बाज लोगों को हमने देखा है कोई राज की बात कहना होता है तो या तो खुद उस आदमी के करीब हो जाते हैं या उसको अपने से करीब कर लेते हैं और धीरे से कहते हैं ताकि कोई सुने नहीं। उस वक्त हमारा ये ख्याल नहीं होता कि अल्लाह सुन रहा है, अल्लाह को इस बात का इल्म है कि हम क्या कह रहे हैं। अल्लाहु अलीमुन बिज़ाति सुदूर, अल्लाह तबारक व तआला हमारे सीनों में जो कुछ है उसको भी जानता है। अलम यातिकुम नबउल लदीना कफरू मिन क़ब्ल, क्या तुम्हारे पास उन लोगों की खबर नहीं आई जो तुमसे पहले आए भी और चले गए। ये कौन थे? ये वो अकवाम थी जैसे कौम समूद, कौम आद, कौम लूत, कौम नूह, ये जितने अकवाम पहले आए और उन्होंने जो भी गुस्ताखियां नाफरमानियां की उसके इवज में अल्लाह ने उनको तबाह बर्बाद कर दिया। उन वाकयात को कुरान में रखा है वो इसलिए कि तुम देखो अल्लाह ताला इस पर कादिर है कि वो एक आवाज से पूरी कौम को तबाह कर दे।
एक हवा से पूरी बस्ती को मिटा दे। जी हाँ, तो इस तरह से अल्लाह ताला ने कई किस्म के आजाब लाए और नाफरमानों को जमीन पर जीने का हक नहीं है कहकर उनको साफ कर दिया। ये उम्मत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसलिए बाकी है कि यह आखिरी उम्मत है, अब इसकी इंतहा कयामत ही तक हो जाएगी। कयामत हमसे बहुत करीब है। वो निशानियां जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमको बताए वो सब हम देख रहे हैं। इसलिए इस कौम को, इस उम्मत को बाकी रखा कि इसको अगर मिटा दिया जाए, इसको सजा दे दी जाए, इसका जजमेंट सुना दिया जाए, अब तो कोई रसूल, कोई दूसरा नबी आना नहीं है। तो फिर जब ये कौम चली गई, ये उम्मत मिट गई, तो फिर क्या बाकी रहेगा? तो कयामत से पहले अल्लाह को थोड़ी कयामत करना है। नहीं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ला यकूमु सा, कयामत उस वक्त तक नहीं आएगी हत्ता, यहां तक कि युकालु फिल अर्ज़ अल्लाह, अल्लाह जमीन पर अल्लाह कहने वाला एक भी बाकी रहेगा, सूर नहीं फूंका। जब अल्लाह कहने वाला कोई नहीं रहेगा तो अब इस हस्ती को सफ़े हस्ती से मिटा दिया जाएगा। फदाकू वबाला अमरिहिम वलहुम अज़ाबुन अलीम, ذلك بأنه كانت تأتيهم رسلهم بالبينات, ये इसलिए कि बेशक उनके रसूल उनके पास खुली निशानियां लाए थे। फ़क़ालू, तो उन लोगों ने कहा अबशरुन, ये आदमी जो खाना खाता है, बाजारों में चलता फिरता है, ये रसूल है, हम इसकी बात माने। यही मामला हजरत नूह के साथ हुआ और यही मामला हर पैगंबर के साथ हुआ। यमशीना फिल अस्वा, ये वो रसूल है जो बाजारों में घूमता है। तो उनके जहनों में यह था रसूल को ऐसी चीज हो जो इंसानों से हट के हो। और अल्लाह तबारक ताला ने इंसान को किससे बनाया? मिट्टी से बनाया। अब इसकी इस्लाह के लिए नूर वाले आएंगे तो वो तो हमको दिखते नहीं है। फरिश्ते क्या हमारी हिदायत करेंगे, क्या हमारे दरमियान बसेंगे? हम उनको देख नहीं पाते, वो हमारी कैसी हिदायत करें? इसलिए अल्लाह ने इंसान की हिदायत के लिए इंसानों ही में से रसूल भेजा, और वो भी उस इलाके के लिए उसी इलाके का रसूल। ऐसा नहीं है कि हिंदुस्तान की इस्लाह के लिए जर्मन और जापान से कोई चला आए, मक्के की इस्लाह के लिए हिंदुस्तान से कोई चला जाए। नहीं, मिन को अल्लाह ने फरमाया तुम्हारे ही दरमियान से मैं इस रसूल को उठाया। फकफरू, तो उन्होंने इनकार किया। वह तवल्लव, और मुंह फेर लिए। वस्तग़ना, उनके मुंह फेर लेने से अल्लाह बेनियाज है, अल्लाह तो कुछ नहीं बिगड़ता। आज भी सारी कायनात मुर्तद हो जाए, अल्लाह को न माने, नास्तिक कहते ना, वो बन जाए, अल्लाह का क्या बिगड़ने वाला, कुछ नहीं। वल्लाहु गनीयुन हमीद, अल्लाह बेनियाज है, गनी है और तारीफ के काबिल है। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह हमारे ईमानों को पुख्ता फरमाए, कुरान पढ़ने समझने की तौफीक अता फरमाए। सुभानक अल्लाहुम्म व बिहम्दिक, अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत, अस्तग़फिरुका व अतूबु इलैक।